हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज जो है HPNLU के क्लर्क का जो कि टाइपिंग टेस्ट था उसके एडमिट कार्ड आ चुके हैं। आप देख सकते हैं ये यहाँ पे जो लिखा है, आप इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं और वहाँ से आपको फिर ये डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन ये, और फिर आप इसे डाउनलोड करके अपना जो उसमें टाइम एंड डेट लिखा होगा उस डेट पे आप वहाँ पे रिपोर्ट कर सकते हैं। सो ये देखिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे।